नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आयुर्वेद आरोग्य औषधि चैनल के एक और नए एपिसोड में। दोस्तों, अदरक और सौंठ या सूखी अदरक हम सबके घरों में मिलने वाला एक बहुत ही कॉमन मसाला या स्पाइस है, जिसे इंग्लिश में जिंजर कहते हैं। भारत के आयुर्वेदिक ग्रंथों में अदरक को सबसे महत्वपूर्ण बूटियों में से एक माना गया है। यहाँ तक कि इसे अपने आप में औषधियों का पूरा खजाना बताया गया है। तो आज आयुर्वेद आरोग्य औषधि चैनल के इस स्पाइस सीरीज के एपिसोड में हम इस बहुमूल्य अदरक के बारे में कुछ और जानकारी लेंगे और इससे होने वाले फायदे, नुकसान और घरेलू उपचार को भी जानेंगे। आयुर्वेद के अनुसार अदरक को गरम, भारी, तेज और मल भेदक मसाला माना गया है। ये वात और कफ को कम करके पित्त या अग्नि को बढ़ाने वाला होता है। अदरक को सुखा के जो सौंठ बनाया जाता है उसे पाचन वर्धक माना गया है। अदरक को इन जनरल एब्डोमिनल रोगों में बहुत ही हितकारी माना गया है। अदरक में बहुत से पोषक तत्व और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कैंसर, हियरिंग प्रॉब्लम्स, मोटापा, गठिया, मासिक धर्म संबंधित रोगों को दूर करने में लाभकारी होते हैं। इसके अलावा ये गैस और एसिडिटी को दूर करने में भी मदद करता है। अदरक ताजे या सूखे हर प्रकार से उपयोगी होता है। अदरक से हम अपने भोजन को और स्वादिष्ट बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम अदरक से होने वाले आसान उपचार या ट्रीटमेंट्स जो स्वास्थ्य के लिए अत्यंत लाभकारी होते हैं देखते हैं। पहला, पेट की समस्याओं के लिए। इंडाइजेशन होने पर आप 5 ग्राम फ्रेश अदरक को कूटकर उसमें 1 चुटकी नमक या थोड़ा सा गुड़ मिलाकर दिन में 2 बार खाने से पहले ले। ऐसा कुछ दिनों तक करने से आपकी इंडाइजेशन की शिकायत दूर हो जाएगी। दूसरा उपाय है कि आप 10 ग्राम अदरक का रस और 5 ग्राम नींबू का रस लें, उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर दिन में 3 से 4 बार प्रयोग करें। इससे क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन भी ठीक हो जाता है। दूसरा, कान की समस्याओं के लिए। कान दर्द होने पर आप फ्रेश अदरक के जूस की 2 से 4 बूंदे अपने कान में डालें। इससे आपको बहुत जल्द आराम मिलेगा। अगर आपके कान से डिस्चार्ज निकल रहा है तो पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें और डिस्चार्ज बंद होने पर ही ये ट्रीटमेंट करें। तीसरा, माइग्रेन और सरदर्द के लिए। माइग्रेन या आधे सिर का दर्द होने पर फ्रेश अदरक के जूस की 2-2 बूंदे हर 2-2 घंटे के बाद नाक में डालने से माइग्रेन की शिकायत दूर होती है। हेडेक या सरदर्द होने पर फ्रेश अदरक का पेस्ट बनाकर इसे अपने सिर पे दिन में 3 बार अप्लाई करें। इससे तुरंत आराम मिलेगा। ये उपचार यूज करते वक्त अपने आईज को ठीक से कवर करें, जिससे कि अदरक का जूस आपकी आंखों में ना जाए। चौथा, दांत और मसूड़ों की समस्याओं के लिए। दांत और गम प्रॉब्लम्स होने पर सौंठ का एक छोटा सा टुकड़ा उसी जगह पर दबा कर रखने से आराम मिलता है, या फिर 3 से 4 ग्राम सौंठ का टुकड़ा दिन में 3 से 4 बार खाने से गम स्वेलिंग और दांत दर्द में आराम मिलता है। पांचवा, गले की समस्याओं के लिए। गले की खराश होने पर 1 से 3 ग्राम सौंठ के पाउडर में 1 चम्मच हनी मिला ले। अब इसको 3 भाग में डिवाइड करें और दिन में 3 बार यूज करें। कुछ ही दिनों में आपकी आवाज नॉर्मल हो जाएगी। दोस्तों, ये दवाई लेने के 45 मिनट बाद तक पानी ना पिए। सांस की समस्याओं के लिए। अस्थमा और ब्रोंकाइटिस होने पर 2 से 3 ग्राम सौंठ के पाउडर में थोड़ा हनी मिलाकर थोड़ी थोड़ी देर बाद चाटने से आराम मिलता है और गले की खराश में भी मदद मिलती है। सातवां, बॉडी पेन और आर्थराइटिस के लिए। बॉडी पेन होने पर 2 से 4 ग्राम सौंठ के पाउडर को 40 ml पानी में उबाल लें और इसको 1/4 होने तक उबालें, यानी कि 10 ml रहने तक। अब इसको छान लें और दिन में 2 बार दर्द वाली जगह पर यूज करें। आपको दर्द से जल्द ही आराम मिल जाएगा। आर्थराइटिस होने पर 250 ग्राम अदरक के रस में 150 ग्राम तिल का तेल मिलाकर गरम करें और जब सिर्फ तेल बच जाए तो इसे एक ग्लास बॉटल में रख लें और इसे अपने जोड़ों के दर्द पर मालिश करें। ये आर्थराइटिस और पेट दर्द में भी मालिश करने से बहुत लाभकारी होता है। अदरक का रस और तिल का तेल गर्म करते वक्त उसे ढककर ही गर्म करें और ठंडा होने पर ही ग्लास बॉटल में रखें। आठवां, सर्दी और खांसी के लिए। कफ और कोल्ड होने पर 3 से 5 ग्राम सौंठ का पाउडर लें और इसमें गुड़ मिलाकर इसके 3 भाग बना लें और दिन में 3 बार प्रयोग करें। ये दवाई लेने के 45 मिनट बाद तक पानी ना पिए। पेट दर्द के लिए। पेट दर्द होने पर 5 ml फ्रेश अदरक का जूस 1 ग्लास बटर मिल्क में मिला लें। इसमें 1 चम्मच नींबू का रस और काला नमक मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करें। ये आपके पेट संबंधी सभी रोगों में मदद करेगा। 10वां, निमोनिया होने पर फ्रेश अदरक के जूस से छाती पर मालिश करें। ये निमोनिया होने पर आराम देता है। मतली और उल्टी होने पर 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच प्याज का रस मिलाकर पीने से उल्टी या वॉमिटिंग बंद हो जाती है।
12वां, अल्जाइमर्स डिजीज या मेमोरी लॉस के लिए। मानसिक तनाव और दिमागी सूजन आप में शारीरिक कमजोरी ला सकती है, जो कि आपको समय से पहले बुढ़ापे की तरफ ले जाती है। अदरक का उपयोग अल्जाइमर्स और बढ़ती उम्र का उपचार करने में मददगार होता है। अदरक में उपस्थित एंटीऑक्सीडेंट्स और बायोएक्टिव तत्व दिमाग में होने वाले सूजन को कम करने में मदद करते हैं। ये आपकी याद रखने की शक्ति को भी बढ़ाता है। कैंसर के लिए। दोस्तों, आपको बता दें कि अदरक में कई प्रकार के कैंसर को रोकने की क्षमता होती है। अदरक में उपस्थित एंटीऑक्सीडेंट्स पेट में कैंसर सेल्स को नष्ट करते हैं, जो कोलोरेक्टल कैंसर को बढ़ावा देते हैं। रिसर्च से ये पता चलता है कि अदरक में एपोप्टोसिस भी होता है, जो ट्यूमर और कैंसर सेल्स के विकास को रोकने में मदद करता है। जिंजरोल, जो कि अदरक में पाया जाता है, त्वचा के कैंसर को भी कम करता है। 14वां, पेट के अल्सर के लिए। अदरक का नियमित सेवन आंत के संक्रमण या इंटेस्टिनल इन्फेक्शन को दूर करने और उन्हें स्वस्थ बनाने में मदद करता है। ये पेट में होने वाले घाव, जिसे हम अल्सर के नाम से जानते हैं, उन्हें बढ़ने से रोकता है। अल्सर एच पायलोरी बैक्टीरिया के अलावा इंटरनल ब्लीडिंग और चिड़चिड़ेपन आदि के कारण होता है। अदरक के उपयोग से एच पायलोरी बैक्टीरिया को रोका जा सकता है और पेट को स्वस्थ रखा जा सकता है। अल्सरेटिव कोलाइटिस या क्रोन्स डिजीज शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं। ऐसी समस्याओं को अदरक में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स की मदद से दूर किया जा सकता है। 15वां, मोटापे को कम करने में। अदरक का उपयोग करके आप मोटापे को भी कम कर सकते हैं। ये आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है और इसीलिए अदरक का नियमित सेवन करने से ये आपकी सहन शक्ति को भी बढ़ाता है। अदरक खाने से बॉडी का एक्सेस फैट कम होता है, जो कि मोटापे का एक मेन कारण होता है। अदरक नींबू की चाय कैसे बनाएं? चाय की ये स्वास्थ्यकर रेसिपी आपको ताजगी और स्फूर्ति से भर देगी। साथ ही में इसमें कैफीन के साइड इफेक्ट्स भी नहीं होते। एक पतीले में 4.5 कप पानी उबालें। पानी के उबलने पर 2 इंच अदरक के टुकड़े को 20 से 25 तुलसी पत्तों के साथ कूट लें। इस पेस्ट को सूखी धनिया के बीजों के साथ उबलते पानी में डाल दें। 2 से 3 मिनट तक उबलने दें। चाय को कप में छान लें और स्वाद के लिए 1 चम्मच नींबू का रस और गुड़ मिलाएं और गरम गरम पिए। आप अदरक की चाय बनाने के लिए सूखे या ताजे अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसे रोजाना 2 से 3 बार पी सकते हैं। दोस्तों, चलिए जानते हैं कुछ ध्यान देने योग्य बातें अदरक के बारे में। पहला, अदरक पित्त प्रकृति वाले लोगों को प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि पित्त जनित रोगों में इसका प्रयोग हानिकारक होता है। दूसरा, जिन लोगों को खुजली, हाइपर एसिडिटी और यूरिन रिटेंशन की शिकायत हो, उनके लिए भी अदरक का प्रयोग हानिकारक होता है। तीसरा, अदरक का एक्सेसिव या ओवर यूज करने से इंडाइजेशन, हार्ट बर्न, पित्त की अधिकता, बर्निंग विद यूरिनेशन, ब्लडी यूरिन और ब्लड एसिडिटी भी बढ़ते हैं। चौथा, दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार इन जनरल हम सबको अदरक का प्रयोग ज्येष्ठ मास यानी कि मई 22 से जून 21 और कार्तिक मास यानी कि अक्टूबर 23 से नवंबर 22 में नहीं करना चाहिए। पांचवा, 2 साल से कम उम्र के बच्चों को अदरक नहीं दी जानी चाहिए। आमतौर पर अडल्ट्स को एक दिन में 4 ग्राम से ज्यादा अदरक नहीं लेना चाहिए। इसमें खाना पकाने में इस्तेमाल किया जाने वाला अदरक भी शामिल है। छठा, प्रेग्नेंट या गर्भवती महिलाओं को डेली 1 ग्राम से अधिक अदरक नहीं लेना चाहिए। 7वां, अदरक ब्लड थिनिंग मेडिसिन या अन्य मेडिसिन के साथ डिफरेंटली रिएक्ट करती है। इसीलिए अगर आप कोई मेडिसिन खाते हैं तो हमेशा अदरक लेने से पहले अपने डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको आयुर्वेद के बारे में और कौन कौन सी बातें जाननी है या सीखनी है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर आपने अभी तक आयुर्वेद आरोग्य औषधि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। आयुर्वेद आरोग्य औषधि चैनल से जुड़े रहने के लिए आपका धन्यवाद।